बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है नदीम और आप देख रहे हैं इलेक्ट्रो हब। डियर व्यूअर्स, आज की वीडियो ग्री की रेफ्रिजरेटर पे बनाई जा रही है। ये आपके सामने ग्री का उन्होंने ग्री की जो रेफ्रिजरेटर है वो भी लॉन्च किए हैं। इन्होंने मॉडल्स बहुत शानदार और एक अच्छी प्रोडक्ट अच्छी क्वालिटी में इंट्रोड्यूस कर गर्म पानी से वॉश करके आप इसको फिर से यूज़ कर सकते हैं। ज़बरदस्त प्लास्टिक ए कैटेगरी का एलईडी लाइट ऊपर वाले खाने में अलग है, नीचे वाले में अलग है। ये भी प्रॉब्लम होती है तो एलईडी लाइट्स जो होती हैं वो एक खाने में ही होती है। EP8768 ये रेड कलर में आपको दिखा रहा हूँ। 10 साल